dear students, myself Sanjay Kumar Tiwari. I am going to teach you class 9's NCERT English poem 3rd Rain on the Roof. Firstly, I will tell about the introduction, the poem. From the title of the poem, जैसा कि पोएम का टाइटल है रेन ऑन द रूफ। रेन ऑन द रूफ, छत पर बारिश। वी कैन मेक आउट दैट द पोएम इज अबाउट द रेन। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो पोएम है रेन के बारे में है। द पोएट इज टेलिंग अस अबाउट द मेमोरीज ही हैज़ ऑफ द रेन। यहाँ पर पोएट बताता है हमें कि उसकी इस वर्षा के साथ कौन सी यादें जुड़ी हुई हैं। द साउंड ऑफ रेन ड्रॉप फॉलिंग ऑन द रूफ, जब छत पर पानी गिरता है तो जो आवाज़ होती है ऑफ हिज हाउस ब्रिंग बैक्स स्वीट मेमोरीज ऑफ द पास्ट, तो उसे अपने पास्ट की, बीते समय की कुछ यादें ताज़ा हो जाती हैं। नाउ सी द फर्स्ट स्टैंजा, विच द ह्यूमिड shadows hover over all the starry spheres, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. Firstly, see the difficult word meaning. Humid means something which full of moisture, नमी। शेडोज यहाँ पर रेफर किया गया है मॉइस्चर। लेडन क्लाउड्स विच कास्ट शेडो ऑन द अर्थ, काले बादल जो आसमान में छाए हुए हैं उसे अर्थ का शेडो नाम दिया गया है। होवर मूव अराउंड समथिंग, जो काले बादल घूम रहे हैं। मेलकोनी सैड, दुखी। ब्लिस हैप्पीनेस, पर्टर अ साउंड, जो वर्षा के बूंदों से उत्पन्न होता है, निकलता है। कॉटेज चैम्बर मीन्स यहाँ पर पोएट का बेडरूम। द पोएट इज सेइंग, पोएट कह रहा है दैट व्हेन द ह्यूमिड शैडोज होवर, जब ये नमी वाले बादल, काले बादल छा जाते हैं। डार्क क्लाउड विच आर फुल ऑफ वाटर, जब बादल छा जाते हैं। द पोएट इज सेइंग दैट व्हेन द स्काई इज फुल ऑफ दिस क्लाउड, जब आसमान इन बादलों से भरा होता है। विच आर मॉइस्चर लेडन, जो नमी से युक्त होते हैं। आर फुल ऑफ वाटर, जिनमें पानी भरा होता है। एंड आर अबाउट टू ब्रिंग रेन, और यही वर्षा को लाते हैं। व्हेन सच क्लाउड्स हॉवर राउंड द स्काई, जब इस तरह के बादल आसमान में इधर उधर घूमते हैं। ओवर ऑल द स्टेरिस्फियर्स, यहाँ पर जो रेफर किया गया है स्काई एट नाइट विच इज फुल ऑफ स्टार, रात के समय आसमान में तारे होते हैं। तो इस आसमान, तारे वाले आसमान में ये काले बादल छाए हुए हैं जो वर्षा लाते हैं। एट दैट टाइम ह्यू क्लाउड्स विच आर फुल ऑफ मॉइस्चर मूव अराउंड द स्काई, जब ये कभी सोच रहा होता है कि आसमान में तारे हैं, उसी समय काले बादल आसमान में मंडराने लगते हैं। द रेन ड्रॉप विच सीम्स लाइक टीयर्स फॉलिंग फ्रॉम द स्काई, और जो वर्षा होती है तो ऐसा लगता है कि मानो ये बादल दुखी हैं और दुख में इनके आंसू झड़ रहे हैं। द पोएट इज़ कंपेयरिंग रेन ड्रॉप टू टीयर्स, यहाँ पर कवि जो है रेन ड्रॉप को टीयर्स से कंपेयर किया है। एंड ही सेज दैट, और कहता है कि जो डार्क स्काई है, जो काला आसमान है, विच सीम्स टू बी वेरी सैड, ऐसा लगता है कि मानो वो काफ़ी दुखी है। इट अपीयर्स एज इट इज़ क्राइंग, और ऐसा लगता है कि मानो वो रो रहा है। एंड द रेन ड्रॉप आर टीयर्स सेड बाई इट, और वो जो रेन ड्रॉप है आंसुओं के रूप में गिर रहे हैं। इट ही एड्स दैट इट इज़ लाइक ब्लेसिंग टू लाई ऑन द बेड इन हिज रूम, और यह सब उसे एक हैप्पीनेस
देता है इन चीज़ों को सोच करके कवि को, जो कि अपने कमरे में लेटा हुआ है। एंड लिसन्स टू द साउंड मेड बाई रेन ड्रॉप फॉलिंग ऑन द रूफ। जब उसके छत पर पानी की बूंदें गिरती हैं, जो आवाज़ें होती हैं, उन आवाज़ों को सुन करके वो इस तरह की मेमोरी में खो जाता है। नाउ शी द सेकेंड स्टेंजा। एवरी टिंकल on the shingles has an echo in the heart, and a thousand dreamy fancies into busy being start, and a thousand recollections weave their air thread into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. Firstly, is the difficult word meanings. टिंकल, शॉर्ट, लाइट रिंगिंग साउंड, जो हल्की हल्की आवाज़ें आती हैं। शिंगल्स, ये लकड़ी के चौकोर वुड्स हैं जो उसके छत पे लगे हुए हैं। इको, सेम साउंड का रिपीट होना। वूफ, मतलब वहाँ पर जो छत पे जो खपड़ा स्क्वायर लगा हुआ है, उस पर चारों तरफ से जो एक पतली थिन वेब से बुना गया है। पैटर, एक प्रकार की साउंड जो पानी के गिरने पर छतों पर सुनाई देती है। बिजी बीइंग, यहाँ पर पोएट ने सेल्फ अपने लिए कहा है। द पोएट इज एक्सप्रेसिंग हिज फीलिंग। पोएट यहाँ पर अपनी उन भावनाओं को व्यक्त करता है। व्हेन ही हियर्स द रेन ड्रॉप फॉलिंग ऑन द रूफ, जब वह छत पर गिरने वाली वर्षा की बूंदों को सुनता है। ही सेज, कहता है, दैट एवरी टिंकल ऑन द सिंगल हैज़ एन इको इन द हार्ट, कि एक एक मतलब जो शिंगल्स पे, मतलब उसके जो वुडन जो स्क्वायर प्लेट कॉटेज में लगी हुई है, उस पर पड़ने वाली पानी की एक एक बूंद को वो सुनता है। वेन एवर ही हियर्स रेन फॉलिंग ऑन द रूफ, जब भी वह वर्षा की आवाज़ अपने छतों पर सुनता है, टॉप पर सुनता है, द साउंड रिपीट्स इन हिज हार्ट्स एंड इन हिज ड्रीम, वही ध्वनि उसके दिल और उसके स्वप्न में भी उसको सुनाई देती है, वैसा उसको महसूस होता है। ही हैज़ मैनी डिफरेंट फैंसीज इमेजिनेशन, इसको देख करके उसके में बहुत सारी अलग अलग तरह के कल्पनाएँ आती हैं, ड्रीम्स आते हैं। ही एड्स दैट हिज sound that this sound of the rain falling on the roof creates many new different dreams in his mind. इन आवाज़ से उसके दिमाग में नए नए तरह के स्वप्न, नए तरह तरह के ख्यालात आते हैं। He recollects many memories of the past, वो अपनी पास्ट की बहुत सारी मेमोरीज को याद करता है। which come back into his mind as dream, जो स्वप्न के रूप में उसके मस्तिष्क में आती हैं। सो ही सेज, इसलिए वो कहता है कि एज ही लिसन्स टू द पैटर ऑफ द रेन, कि जब वह छत पर अपनी वर्षा की बूंदों की आवाज़ को सुनता है, ही हैज़ मैनी न्यू ड्रीम्स इन हिज माइंड एंड मेमोरीज, तो बहुत से ड्रीम उसकी यादों में, उसके माइंड में आते हैं। द पास्ट, पास्ट की, कम बैक इन द फॉर्म ऑफ ड्रीम, स्वप्नों के रूप में। थर्ड स्टैंजा। नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर एज शी यूज्ड इन द ईयर्स अगोन टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स ere she left them all the dawn. Oh, I feel her fond look on me as I list to this refrain which is played upon the shingles by the patter of the rain. Difficult word meanings. Ere, ये means before. Dawn means early in the morning. Refrain, ये repeated part of song है, साउंड ऑफ रेन के लिए कहा गया है। हियर द पोएट इंट्रोड्यूस हिज मदर, यहाँ पर वो अपने माँ के बारे में, अपनी माँ को याद करता है। ही सेज दैट, वह कहता है, ही इज़ ड्रीमिंग ऑफ हिज मदर, कि वह अपने माँ के स्वप्न में खोया हुआ है।
as he had told in the previous stanza that rain bring memories of the past। जैसा कि आपने ऊपर के स्टेंजा में देखा था कि जब रेन होती है, जब बरसात होती है, उसकी जब आवाज़ वो सुनता है तो अपनी पास्ट की यादों में खो जाता है। तो यहाँ पर पास्ट में की यादों में खोने में वो अपनी माँ की यादों में खोया हुआ है। इट इज़ द मेमोरी ऑफ हिज मदर हु इज़ नो लॉन्गर अलाइव, जो अब इस दुनिया में नहीं है। इन द पास्ट शी यूज्ड टू लव हिम अलॉट। वो याद करता है कि उसे उसकी माँ कितना प्यार किया करती थी। शी यूज्ड टू कंसीडर हिम अ डार्लिंग, और वह उसे बहुत प्यार करती थी, उसे बहुत प्यारा था। एंड शी वुड लेट हिम स्लीप टिल डे ब्रेक, और वो उसे सुबह हो जाने पर भी उसे सोने देती थी। एंड हैव स्वीट ड्रीम, और उसे मीठे मीठे स्वप्न देखने देती थी। द पोएट कैन स्टिल फील, फिर पोएट इस बात को महसूस करता है कि हिज मदर इज़ लुकिंग एट हिम एज ही लिसन टू द सॉन्ग मेड बाई रेन ड्रॉप फॉलिंग ऑन द रूफ। छत पर पड़ने वाले पानी की आवाज़ों से उसे ऐसा लगता है कि शायद उसकी माँ उसे देख रही है। द साउंड ऑफ द रेन मेक्स हिम कोरिलेट हिज पास्ट विद प्रेजेंट, और ये साउंड ही उसे वर्तमान और भूत के बीच में रिलेशंस या दोनों चीज़ों को संबंध बनाने या सोचने के लिए मजबूर करता है। दैट इज़ वाई, इसीलिए द पोएट इज़ मूव्ड बाय द साउंड ऑफ द रेन ड्रॉप। पोएट वर्षा की आवाज़ को सुन करके उसका मन मतलब बदलता है या कुछ वो सोचता है। ऑफ द रेन ड्रॉप सिंगल ऑन हिज रूम, यहाँ पे शिंगल्स होता है कि जो उसके छत में चौकोर वुडन प्लेट लगी हुई हैं, शिंगल्स ऑन ऑफ हिज रूम। वेन एवर ही हियर्स द साउंड ब्रिंग्स बैक मेमोरीज, जब भी वर्षा होती है और वर्षा की आवाज़ों को सुनता है तो वो निश्चित तौर पे अपनी पुरानी यादों में खो जाता है, जहाँ पर वो अपनी माँ को भी याद करता है। थैंक यू।